الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد عن صهيب بن سنان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له الخير إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له حضرت صہیب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے، مومن کی شان بڑی نرالی ہے، اس کا ہر حال اس کے لیے باعث خیر ہوتا ہے، اگر اس کو خوشحالی آتی ہے تو وہ شکر ادا کرتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے، اور اگر کوئی ضرر پہنچتا ہے، کوئی نقصان یا مصیبت اس کو لاحق ہوتی ہے تو وہ صبر سے کام لیتا ہے تو یہ بھی اس کے لیے بہتر ہوتا ہے۔ کل ہم نے آپ کو صبر کے بارے میں بتایا تھا، تو صبر کے ساتھ شکر کا بھی ذکر ہوتا ہے، یہ دونوں چیزیں مومن کے لیے ایک اہم صفت رکھتی ہیں، صفت کی حیثیت رکھتی ہیں، گویا کہ دو بازو ہیں مومن کے لیے، دو بازو ہیں جن سے مومن کی پرواز ہوتی ہے، وہ ان دونوں بازو سے وہ ترقی کرتا ہے، اڑتا ہے اللہ تعالیٰ کے تقرب کے راستے میں، صبر اور شکر۔ اگر خوشحالی ہوتی ہے تو شکر، اور بدحالی ہے تو صبر۔ شکر کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ شکر کے معنی ہوتے ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے نعمت عطا فرمائی ہے اس نعمت کو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے استعمال کرنا، یہ شکر ہوتا ہے۔ اللہ کی رضا کے لیے استعمال کرنا یہ شکر ہوتا ہے۔ شکر کا ہم لوگ جو ظاہر میں مطلب سمجھتے ہیں وہ صرف یہ کہ زبان سے یہ کہہ دیا جائے الحمدللہ، اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، یہ شکر کافی نہیں، بلکہ شکر کے لیے یہ تینوں چیزیں ضروری ہیں۔ کیا چیزیں ضروری ہیں؟ کہ زبان سے اللہ کی تعریف ہو، حمد و ثنا ہو، ہر وقت وہ رطب اللسان رہے اس کی پاکی بیان کرنے میں، اور دوسری دل میں اس کی محبت ہو، دل سرشار ہو اس سے وفاداری کے جذبے سے، اور پورا جسم وہ اس کی اطاعت کر رہا ہو۔ تیسری چیز، پورا جسم اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر رہا ہو، یہ شکر کی بات ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کو نمونہ بنایا ہے، اور اپنے انبیاء میں سے اللہ تعالیٰ نے بعض نبیوں کو اس چیز میں نمونہ بنایا ہے، بعض کو اس چیز میں نمونہ بنایا ہے، اور بعض کو جامع بنایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جامع، یعنی مطلب ساری صفتوں کا جامع بنایا ہے۔ آپ دونوں حالات سے گزرے ہیں،
आप मुसीबत के हालात से भी गुज़रे हैं, तो आपने सब्र करके भी दिखाया, और आप खुशहाली से भी गुज़रे हैं, आपने शुक्र करके भी दिखाया कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा कैसे किया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात भर खड़े रहते थे, नमाज़ें पढ़ते रहते थे। हदीस में आता है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा कि आपके तो अल्लाह ताला ने अगले पिछले गुनाह सब माफ़ कर दिए हैं, आप इतना मुजाहिदा क्यों फरमाते हैं? तो आपने यही फरमाया, अफला उहिब्बु अन अकूना अब्दन शकूरा, क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ? जब अल्लाह ताला ने मुझे इतनी नियमतें दी हैं, मुझे इतनी फजीलत दी है, तो क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुजार बंदा ना बनूँ? शुक्राना अदा करता हूँ मैं अल्लाह तबारक व ताला का। तो अंबिया में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम वो सब्र में नमूना है कि कैसी मुसीबतें लाहिक हुई माल औलाद के सिलसिले में और जिस्म के सिलसिले में, कि माल भी उनका ज़ाया हुआ, औलाद भी तबाह हुई, और सब वो इंतकाल कर गई। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में इसकी तरफ ज़िक्र फरमाया है, और जिस्म में भी उनके बीमारी लाहिक हुई। हालांकि जो किस्से बयान किए जाते हैं वो तो सब इसराइलियात हैं कि वो फेंक दिया था लोगों ने कूड़े पर, वो सब तो गलत है। एक नबी को और वो पूरा जो है कीड़े ही कीड़े आ गए थे तमाम उसमें, और कीड़ा गिर गया तो उन्होंने और फिर वापस उठा के रख लिया कि मेरा जिस्म तेरी गिज़ा बनाया है तो क्यों हट रहा है। वो तो सब इसराइली याद है, वो काबिले यकीन बातें नहीं हैं। जो किस्से कहानी कव्वालियों में सुनते हैं आप, वो कोई काबिले एतबार चीज़ नहीं है। बस लेकिन कुरान ने तो ये कहा है कि वो बीमारी में मुब्तला हुए, बीमारी में मुब्तला हुए तो उन्होंने सब्र किया, और अल्लाह ताला का कभी उन्होंने शिकवा और शिकायत नहीं की ज़बान से। यही सब्र है, बस हर वक्त अल्लाह ताला की तरफ से राज़ी बरत। और कई अंबिया को अल्लाह ताला ने शुक्र के सिलसिले में नमूना बनाया है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने शुक्र के सिलसिले में नमूना बनाया, उनको इतनी हुक्मरानी दी अल्लाह ताला ने, जिन्नातों पर भी हुक्मरानी दी, वो भी मुसख़र हो गए उनके लिए, उनको भी वो हुक्म देते थे और वो उनकी तामील करते थे। हवाओं पर हुक्मरानी थी, जिधर कह देते थे उधर हवा चलती थी, तख्त को उड़ा लेती थी, जैसे हवाई जहाज़ है ना वैसे पहुँच जाते थे वो कहीं से कहीं, बहुत आनन फानन। तो उन्होंने कुरान शरीफ में उनका जुमला नकल किया है कि कहा, आदा मिन फ़ज़्ल रब्बी लियब्लुवनी अशकुर व मकफुर, ये मेरे रब का फ़ज़ल है, वो मुझे आजमा रहा है कि मैं शुक्र अदा करता हूँ कि नाशुक्री करता हूँ। लियब्लुवनी अशकुर व मकफुर, तो ये हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ये जुमला कहा, कुरान ने नकल किया। हम लोग आधा जुमला लिखते हैं, हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी, बिल्डिंगों पर लिख देते हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम का जुमला है, हादा मिन फ़ज़्ल रब्बी, लेकिन पूरा जुमला नहीं, आधा काट के लिख देते हैं, मेरे रब का फ़ज़ल है, और बस मकान पे लिख दिया कि मेरे रब का फ़ज़ल है, और फिर सब ज़ाया कर दिया अल्लाह ताला के अहकाम को। पूरा जुमला है, लियब्लुअनी अशकुर व मकफुर, ये अल्लाह ताला ने मुझे दिया है ताकि देखे कि मैं शुक्र अदा करता हूँ कि नाशुक्री करता हूँ। मन शकरा फइन्नमा यशकुरु लिनफ्सिह, जो शुक्र अदा करता है वो अपनी ज़ात के लिए करता है। मन कफरा फइन्न रब्बी गनीयुन करीम, और जो नाशुक्री करता है तो मेरा रब बेनियाज है और वो करीम है, वो काबिल तारीफ़ है, उसको किसी के शुक्र की ज़रूरत नहीं है। ये सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया था। तो एक ही वक्त में मोमिन दोनों चीज़ों से मुत्तसिफ होता है, क्योंकि कुछ चीज़ें में उसका सब्र के सिलसिले में इम्तिहान होता है,
और कुछ चीज़ों में शुक्र के सिलसिले में इम्तिहान होता है। कभी कभी तो दोनों हालतें साथ चलती हैं, मुसीबत भी है खुशहाली भी है। बाज़ चीज़ों में मुसीबतें, बाज़ चीज़ों में अल्लाह ताला, मिसाल के तौर पर अगर फ़क्र व फाका है, गरीबी है, माल की किल्लत है, तो ये सब्र का मुतकाजी है, सब्र चाहता है। लेकिन सेहत अता कर रखी है अल्लाह तबारक व ताला ने, बीमारियों से नजात अता फरमा रखी है, आफ़ियत का मामला फरमा रखा है, तो ये शुक्र का मुतकाजी है। एक ही वक्त में दोनों चीज़ें मुहैया हैं, तो अक्सर तो ज़िंदगी में दोनों चीज़ें एक साथ भी चल जाती हैं। और बसा औक़ात ऐसा होता है कि कभी सब्र कभी शुक्र, के गरीबी है तो सब्र, अमीरी है तो शुक्र, सेहत है तो शुक्र, और अगर बीमारी है तो सब्र। तो ज़िंदगी के अंदर इन दोनों चीज़ों से वास्ता पड़ता है इंसान को। और कुरान शरीफ में अल्लाह तबारक व ताला ने इंसान का जो नाशुक्रा है और जो अल्लाह ताला का मुनकिर है उसका क्या अमल नकल किया है कि وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ, जब हम इंसान के ऊपर इनाम करते हैं तो वो फिर अपना पहलू बचाने लगता है और बस इतराने लगता है। इन्नहु लफ़रिहुन फ़खूर, एक जगह फरमाया कि जब उसको कुछ मिल जाता है तो फ़ख्र करने लगता है और इतराने लगता है, और कोई दीन की बात आती है तो बस बचा लेता है कि ये लोग अभी हाल कहेंगे दीन में ख़र्च करो, गोया कि अल्लाह ताला से भी बचना चाह रहे हैं, अल्लाह ताला ने नवाजा है। और वइदा मस्सहु शर, जब उसको कोई मुसीबत पहुंचती है तो काना यऊसा, मायूस हो जाता है, यानी अल्लाह का मुनकिर दोनों हालतों में बिल्कुल उल्टा करता है। जब खुशहाली आई तो फिर सोच रहा है कि कहीं ये ना मांग ले, कहीं ये ना मांग ले, और जब बदहाली आई तो अब तो बस गया काम से मैं। लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया इल्लल्लज़ीना सबरू वअमिलुस्सालिहात, जो मेरे बंदे सब्र करने वाले नेक अमल करने वाले हैं यानी अहले ईमान हैं, उनका हाल दोनों में अलग होता है। वो अच्छे हाल में इतराते नहीं और कतराते नहीं, इतराते भी नहीं और कतराते भी नहीं, बल्कि तवाज़ो इख्तियार करते हैं, उनको सारी चीज़ें हासिल होती हैं और वो झुकते चले जाते हैं। तो जैसे मिसाल है ना कि फल वाली शाख क्या होती है, वो झुक जाती है, ऐसे ही जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं वो बहुत अल्लाह ताला की तरफ से नवाजे हुए होते हैं, लेकिन वो अल्लाह के बंदों से तवाज़ो का मामला करते हैं और हर जगह फरावानी खर्च करते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में फरमाया लाइन शकर तुम लज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे मैं तुम्हारी नियामतें बढ़ा दूंगा, भला इन कफर तुम इन आज़ाबी लशदीद, और नाशुक्री करोगे तो मेरा आज़ाब बड़ा सख्त है। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने बाज़ लोगों का वाक़िया नक़ल किया है, मिनहुम मन आहदा अल्लाह लइन आताना मिन फ़ज़लिही लनसद्दक़न्ना वलनकूनन्ना मिनस्सालिहीन, कि बाज़ लोग अल्लाह ताला से वादा करते हैं। ये इंसानों का ग्रुप होता है, उस ज़माने में भी था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी और हर ज़माने में, बाज़ लोग अल्लाह ताला से वादा करते हैं लेकिन आताना मिन फ़ज़लिही, कि अगर अल्लाह हमें फ़ज़ल देगा लनसद्दक़न्ना, सदक़ा व खैरात करेंगे, वलनकूनन्ना मिन अस्सालिहीन, नेक बन जाएंगे। फलम्मा आताहुम मिन फ़ज़लिही, जब अल्लाह ताला नवाज लिया तो बख़िलू बिही, वो बुख़ल करने लगे, व तवल्लौ व हुम मुरिदून, बुख़ल करने लगे और एराज़ करने लगे और कतराने लगे। फ़अअक़बहुम निफ़ाक़न फ़ी क़ुलूबिहिम, तो इसकी वजह से निफ़ाक़ उनके दिल में आ गया, अल्लाह ताला ने सज़ा दी, निफ़ाक़ उनके दिल में आ गया, ईमान चला गया। इला यौमि यलक़ौनहु, क़यामत तक वो मुनाफिक रहेंगे। बिमा अख़लफ़ुल्लाह मा वअदू, अल्लाह ताला से वादे की खिलाफ अर्जी की और बिमा अख़लफ़ुल्लाह मा वअदू, तो झूठ बोल रहे हैं। ये हम लोगों का भी हाल यही होता है, फिर भूल जाते हैं कि अल्लाह ताला से हमने दुआ की थी कि अगर मिलेगा तो हम देंगे, अब मिल गया तो फिर कतराने लगे। तो मोमिन को चाहिए कि वो देखे कि अल्लाह ताला ने कितना नवाजा है उसको,
अल्लाह ताला ने हर इंसान को नवाजा है। अगर वो हमारी क्या होती है कमी कि हम उस पर नज़र करते हैं जो चीज़ नहीं मिली, जो चीज़ नहीं मिली उस पर नज़र करते हैं, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं है, ये नहीं देखते क्या क्या चीज़ें दी है इंसान को अल्लाह तबारक व ताला ने, कितने कमालात से नवाजा है और कितनी खैर से नवाजा है। मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास नौकरी नहीं है, ये नहीं। आपकी आंखें कितनी कीमती हैं और हाथ कितने कीमती हैं, कान कितने कीमती हैं, पांव कितने कीमती हैं। तो हदीस में आता है कि उन्ज़ुरू इला मन हुआ اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم فانه اجدر الا تزدروا نعمت الله عليكم کہ جو تم سے نیچے لوگ ہیں ان کو دیکھا کرو، جو اوپر والے ہیں ان کو نہ دیکھا کرو، کیونکہ یہ اللہ کی نعمت کی ناقدری نہیں ہوگی، اس سے اللہ تعالیٰ کی نعمت کی قدر آئے گی۔ تو انسان دیکھتا ہے کہ یار میرے پاس تو مکان نہیں ہے، किसी के पास मकान नहीं है तो, और तो वो देखता है किसको, मकान वाले को देखता है, और जिसके पास मकान है वो डबल मंजिल वाले को देखता है, जिसके पास डबल मंजिल है फिर वो और ऊंचे बंगले वाले को देखता है। हालांकि देखना चाहिए कि जिसके पास मकान नहीं है उसको भी देखना चाहिए ऐसे लोगों को कि कम से कम किराए का तो मिला हुआ है, अल्लाह ताला का शुक्र है, ये तो फुटपाथ ही पे सो रहा है। और कोई भी चीज़ मिली है आपसे बदहाल लोग मिल जाएंगे दुनिया के अंदर, जैसे एक आदमी की टांग टूट गई थी, किस्सा तमसीली बयान किया जाता है, एक आदमी की टांग टूट गई थी, तो वो बहुत परेशान था, बहुत परेशान था, दूसरे लोगों को देख रहा है कि मदद जाए। फिर उसने देखा एक दूसरे आदमी को जिसकी दोनों टांगें ज़ाया है, ये एक टांग से चल रहा था, एक की तो दोनों जाया थे, बेचारा घिसट रहा था, तो फिर उसको कदर आई कि ये देखो ये। और अगर किसी के दोनों नहीं हैं टांगे तो वो भी अपने से बदतर आदमी को पालेगा, किसी के तो दोनों हाथ भी नहीं है, दोनों टांगे भी नहीं। तो इंसान को अपने से कमतर लोगों को देखना चाहिए, अल्लाह ताला की नियमतें जो मिली हुई हैं उसको देखना चाहिए। दीन में तो आला लोगों को नमूना बनाओ, आला तरीन लोगों को। तो अब ये ना समझो कि कम से कम फ़र्ज़ तो पढ़ रहे हैं, उनको देखो जो तहज्जुद पढ़ रहे हैं, उनको देखो, इशाक पढ़ रहे हैं उनको देखो, कुरान पढ़ तो रहे हम, इसको देखो जो हर वक्त कुरान लिए रहता है, झुका रहता है कुरान पर, और दुनिया में देखो अपने से कमतर लोगों को, ये उसूल की बात है। तो इंसान को अल्लाह ताला ने कई चीज़ों से नवाजा है, सेहत से नवाजा है, तो सेहत को वो इस्तेमाल करें अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, यही शुक्र है। औलाद से नवाजा है तो औलाद की सही तरबियत की जाए, औलाद को दीन में लगाया जाए, ये जो है शुक्र है। माल अल्लाह तबारक व ताला ने दिया है तो माल के ज़रिए से अल्लाह ताला की रज़ा हासिल की जाए, ये सारी चीज़ें अल्लाह की रज़ा का सबब बन सकती हैं, यही शुक्र कहलाता है कि सही अपनी नियमतों का इस्तेमाल किया जाए, तो फिर बंदा तरक्की करता रहता है। अल्लाह तबारक व ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये हमारे फरीद साहब तशरीफ़ फरमाए, ये बांसखेड़ा से आए हैं, बांसखेड़ा का मदरसा नदवतुल उलमा के निज़ाम के मातहत है, मौलाना शेख अबरार साहब नाजिम है और हमको भी नायब बना रखा है, तो आप हजरात इनका ताउन कर सकते हैं। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।